हेलो फ्रेंड्स, आप सबका अनूप स्टडी पॉइंट में स्वागत है। आज हम लोग दोस्तों कुछ रेलवे एनटीपीसी ग्रुप डी में आए हुए कुछ साइंस के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। तो समय में ध्यान रखते हुए हम लोग ज़्यादा समय बिता दें, क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपका कि किस भाग में पाचन और श्वसन पाइप एक दूसरे को काटती हैं। मतलब शरीर का वह कौन सा अंग है जहाँ पर ये पाचन और जो श्वसन दोनों पाइप एक दूसरे को काटती हैं। तो वो आपका जो है ग्रसनी होता है। इस ग्रसनी पे जो है आपकी जो है इसी जगह जो है आपकी पाचन और श्वसन की दोनों पाइप क्या करती हैं, काटती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी ग्रंथि पाचन एंजाइम का स्राव नहीं करती है। वह कौन सी ग्रंथि है जो पाचन एंजाइम का स्राव नहीं करती है। वो आपका यकृत है, यकृत। और इसी यकृत को हम लोग लीवर के नाम से भी जानते हैं। मतलब वो पाचन एंजाइम का स्राव कौन सी ग्रंथि नहीं करती है, तो वो यकृत है, जिसे हम लोग लीवर भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाचन में प्रोटीन किस में परिवर्तित होता है। जो पाचन होता है इसमें जो प्रोटीन है ये किस में चेंज हो जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो प्रोटीन जो है ये अमीनो अम्ल में या अमीनो एसिड में जो है परिवर्तित हो जाता है। 4 क्वेश्चन, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का योग क्या कहा जाता है। मतलब गतिज ऊर्जा काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी दोनों का जो योग है वो क्या कहलाता है, तो यांत्रिक ऊर्जा कहलाता है, मैकेनिकल एनर्जी। ठीक है, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का योग जो होता है वो यांत्रिक ऊर्जा कहा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लूकोमीटर क्या है। ये ग्लूकोमीटर जो है ये भी बार बार पूछा जाता है परीक्षा में, ग्लूकोमीटर क्या है। तो ग्लूकोमीटर का उपयोग जो होते हैं चिकित्सक एक उपकरण है। ये ग्लूकोमीटर क्या है, चिकित्सक उपकरण है। कई ब्लड और चेक कराने जाते हैं तो इस उपकरण का यूज किया जाता है। तो ग्लूकोमीटर क्या है, एक चिकित्सक उपकरण है, चिकित्सक उपकरण है। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिबगिंग डिबगिंग कौन सी प्रक्रिया है। जो डिबगिंग है, डिबगिंग कौन सी प्रक्रिया है, तो ये सॉफ्टवेयर के प्रोग्राम में त्रुटियों को जांचने में इसका उपयोग किया जाता है। डिबगिंग कौन सी प्रक्रिया है, तो सॉफ्टवेयर के प्रोग्राम में त्रुटियों को जांचने में किया जाता है इसका प्रयोग। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव प्रौद्योगिकी क्या है। ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये हर परीक्षाओं में पूछा जाता है। जैव प्रौद्योगिकी क्या है, इसी में जो ये आपका इसमें इसके अंतर्गत आपको जानना होगा कि औद्योगिक प्रक्रियाओं में सजीवों का उपयोग। ठीक है, जैव प्रौद्योगिकी क्या है, इसमें औद्योगिक प्रक्रियाओं में सजीवों का उपयोग है, जो प्रौद्योगिकी में आता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेयजल के शुद्धिकरण या शोधन में प्रयुक्त एजेंट क्या है। मतलब पेयजल को शुद्ध करने में कौन सा एजेंट प्रयोग किया जाता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का प्रयोग करते हैं। पेयजल को शोधन करने में कौन सा प्रयोग करते हैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का प्रयोग करते हैं। इसके बाद हमारा लास्ट क्वेश्चन है, BIOS का पूरा नाम क्या है। जो BIOS का पूरा नाम है वो आपका बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। तो BIOS का जो पूरा नाम है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम है। ठीक है दोस्तों, अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें, जिससे आपको हर वीडियो का जो है नोटिफिकेशन मिलता रहे। जय हिंद, जय भारत।